दोस्तों देश भर में मानसून जमकर बरस रहा है और सबसे ज्यादा बाढ़ के गंभीर हालात तो अभी उत्तर प्रदेश में चल रहे हैं। यूपी के वाराणसी और प्रयागराज में 1 लाख से भी ज्यादा घरों में गंगा नदी का पानी भर गया है। इतनी तेज बाढ़ आई हुई है। उत्तर प्रदेश के 12 जिलों में बाढ़ से हाल बेहाल चल रहे हैं। वहीं आज मध्य प्रदेश के भी 9 जिलों में तेज बारिश का अलर्ट है। इसके अलावा भी देश के और कई राज्यों में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी बारिश की चेतावनी दी है मौसम विभाग ने। तो चलिए और देखते हैं दोस्तों आज के ताजा मौसम समाचार विस्तार से। सबसे पहले बात करें उत्तर प्रदेश की, तो यूपी के 12 जिले बाढ़ से काफी प्रभावित हैं। अभी सड़कों पर भी नावें चलाई जा रही हैं। मगरमच्छ सड़कों पर निकल कर आ चुके हैं नदियों से बाहर। हजारों लोगों ने अपने घर छोड़ दिए। फतेहपुर में पुल भी डूब गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अब 11 मंत्री भी उतारे। 71 जिलों में यूपी में भारी बारिश का अलर्ट है। दरअसल उत्तर प्रदेश में भारी बारिश और बाढ़ के हालातों में राहत के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 11 मंत्रियों की एक टीम गठित की है, जो कि बाढ़ के रिलीफ कार्यों की निगरानी के साथ ही जनता की सहायता करेंगे। ये देखिए कुछ तस्वीरें आपको दिखाता हूँ। ये यूपी प्रयागराज में गंगा नदी का पानी भारी बारिश और बाढ़ में उफान के चलते लोगों के घरों तक पहुंच गया। एक पुलिस भाई साहब दरोगा साहब के घर के बाहर पहुंचा तो उन्होंने गुलाब से गंगा नदी का स्वागत भी किया। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। कुछ और फुटेज आपको दिखाता हूँ। ड्रोन फुटेज देखिए, ये हमीरपुर की। बाढ़ से पूरा गांव डूब गया है। ये उत्तर प्रदेश वाराणसी में भी सभी 84 घाट डूब चुके हैं। अब लोगों के घरों में पानी घुसना भी शुरू हो चुका है। इस बीच मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश में अगले 3 घंटों में भी यूपी के 9 जिलों में अति भारी बारिश की संभावना जताई है। उन सभी 9 जिलों के नाम और लिस्ट भी आप देख सकते हैं। यहाँ आंधी और बिजली भी गिर सकती है। बाकी दोस्तों मौसम विभाग के लेटेस्ट बुलेटिन के मुताबिक यूपी के 71 जिलों में बारिश का अलर्ट रहेगा। ये उत्तर प्रदेश के मानचित्र में आप देख सकते हैं किन किन जिलों में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भारी बारिश हो सकती है। चलिए उत्तर प्रदेश के बाद आप देखिए मध्य प्रदेश में भी अगले 2 दिन तेज बारिश का अलर्ट जारी हुआ। एमपी के ग्वालियर, चंबल, सागर संभाग के 9 जिलों में भारी बरसात की संभावना है। भोपाल और इंदौर में भी बूंदाबांदी की चेतावनी है। ये मध्य प्रदेश का मानसून मैप आप देख सकते हैं। आज 24 घंटे इन जिलों में तेज बारिश का अलर्ट है, जिनमें से कुछ जिलों में येलो अलर्ट है, जैसे एमपी के ग्वालियर, श्योपुर, मुरैना, भिंड, शिवपुरी, दतिया, निवाड़ी वगैरह में, और बाकी के अन्य जिलों में हल्की बारिश की संभावना रहेगी। न सिर्फ आज बल्कि कल 4 अगस्त को भी मध्य प्रदेश का मानसून कुछ यूं रहने वाला मौसम मैप आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। और परसों 5 अगस्त को भी पूरे मध्य प्रदेश के सभी जिलों में गरज चमक और हल्की बारिश का अलर्ट है। चलिए एमपी के बाद अब देखिए राजस्थान की ये तस्वीरें। बीकानेर में 2 घर जमीजोंद हो गए। एक महिला और 3 बच्चे मरते मरते बच गए। नागौर में लूणी नदी में एक स्कॉर्पियो कार डूब गई। आज भी राजस्थान के 9 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। राजस्थान में अब भारी बारिश का दौर हल्का पड़ने के साथ ही वैसे तो गर्मी और उमस भी बढ़ने लगी है। कई जिलों में दिन में भी गर्मी का एहसास हो रहा है, लेकिन बावजूद इसके ये देखिए कुछ तस्वीरें। राजस्थान के हनुमानगढ़ के गोलूवाला के शिहागान में बारिश के दौरान एक मकान गिर गया। हालांकि अच्छी बात यह रही कि मकान का वो हिस्सा गिरा जो कि खाली था, इसलिए किसी की जनहानि नहीं हुई। और ये देखिए कोटा बैराज बांध के भी 2 गेट 4-5 फीट तक खोल दिए गए हैं। ये बिसलपुर बांध में भी 3 गेट को 1-1 मीटर खोलकर 18,000 क्यूसेक पानी की निकासी की जा रही है। और वैसे राजस्थान में दोस्तों आज 3 अगस्त को भी पूर्वी राजस्थान के कुछ जिलों में येलो अलर्ट है, जैसे कि सीकर, झुंझुनू, जयपुर, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, दौसा और सवाई माधोपुर में, है ना। और कल 4 अगस्त को भी पूर्वी राजस्थान के ही कुछ और जिलों में भारी बारिश की चेतावनी रहेगी। 5 अगस्त तक भी राजस्थान में मौसम के हालात और सिलसिला कुछ ऐसा ही रहेगा। आने वाले 2-3 दिन 4 दिन यानी 6 अगस्त तक राजस्थान के पूर्वी जिलों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। वैसे तो मौसम विभाग का कहना है कि इस बार राजस्थान में भारी बारिश से 18 जिलों का कोटा पूरा हो चुका है। सबसे ज्यादा बरसात वाले प्रदेशों में राजस्थान राज्य दूसरे नंबर पर आ चुका है। सबसे ज्यादा बारिश इस बार लद्दाख में हुई। दूसरे नंबर पर राजस्थान है, मैंने आपको बताया था ना। तीसरे चौथे नंबर पर मध्य प्रदेश, झारखंड और फिर हरियाणा है। वैसे राजस्थान में तो इस साल 70 सालों की सबसे ज्यादा बारिश देखने को मिल रही है। ओके, और चलिए राजस्थान के बाद अब देखिए छत्तीसगढ़ के भी मानसून का लाइव अपडेट आ रहा है। बलरामपुर में तेज बारिश का अलर्ट है। प्रदेश में 5 दिनों में सिर्फ 30 mm औसत बारिश देखने को मिली। 8 जिलों में अभी बिजली गिरने की भी आशंका रहेगी। पिछले 48 घंटों में भी छत्तीसगढ़ के सभी 5 संभागों में हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। और मौसम विभाग का कहना है कि अगले 5 दिन उत्तरी छत्तीसगढ़ में तो यही ट्रेंड जारी रहेगा, मतलब बारिश की गतिविधियां सिलसिला चालू रहेगा। चलिए पंजाब में भी देखिए दोस्तों आज मौसम सामान्य रहा। आज कोई भी बारिश का अलर्ट भी नहीं है। हालांकि पंजाब में कल से मौसम बदलेगा वापस और फिर 5 दिन तक बारिश के आसार बनेंगे। पंजाब का तापमान भी अभी 1.8 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ा है। वैसे आज अगले 12 घंटों तक तो पंजाब राज्य में बारिश को लेकर कोई भी अलर्ट नहीं है, लेकिन फिर कल से 6 अगस्त तक मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। और बारिश का पूर्वानुमान जो जारी किया उसके मुताबिक अगले 4 दिन तक फिर पंजाब राज्य के कई जिलों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना रहेगी। खास करके होशियारपुर, नवांशहर, गुरदासपुर, पठानकोट, रूपनगर वगैरह में भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। 4-5 अगस्त को कुछ जिलों में तो अति भारी बारिश का अलर्ट है, तो पंजाब वासी सावधान रहें। ओके, और पंजाब के बाद देखिए हरियाणा के हालात। 5 जिलों में भारी बारिश का रेड अलर्ट है। पूर्व मंत्री ने पूछा कि 9,000 करोड़ के द्वारका एक्सप्रेसवे पर पानी कैसे भरा, बीजेपी सरकार का भ्रष्टाचार है। तो मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक हरियाणा में अब 6 अगस्त तक मौसम खराब रहेगा, यानी अगले 3-4 दिन तक लगातार बारिश का अनुमान है। और हरियाणा प्रदेश में भी अब तक सामान्य से 25% ज्यादा बारिश हो चुकी है। और हरियाणा के कई बड़े बड़े हाईवेज पर जो पानी भर रहा है, इसको लेकर भी अब पॉलिटिक्स राजनीति हो रही, देख सकते हैं आप। कैप्टन अजय यादव ने भी ट्वीट करके सरकार पर तंज कसा। हरियाणा के गुरुग्राम में ये जल भराव पर कैप्टन अजय यादव ने सोशल मीडिया पोस्ट डाली। लोग बोले कि रेवाड़ी को
को 40 साल में क्या दिया, बेटे की टिकट पर भी सवाल उठ रहे हैं। चलिए हरियाणा के बाद बिहार के मानसून का लाइव अपडेट देखिए दोस्तों। पटना, मोतिहारी समेत 7 जिलों में जोरदार बारिश की चेतावनी। बांका में आज कई स्कूल और कई घर भी डूब गए, इतनी भयंकर बाढ़ आ रही है। शिवार सदर अस्पताल में भी पानी भर गया। समस्तीपुर में भी सड़कों पर किसानों की खेती बहकर रोड तक पहुंच चुकी है। पटना, मोतिहारी, लखीसराय, छपरा समेत बिहार के 7 ऐसे जिले हैं दोस्तों जहां अभी अति जोरदार भारी बारिश देखने को मिल रही है। ये देख सकते हैं बांका के एक स्कूल की तस्वीरें। 3 स्कूलों में 4 से 5 फीट तक पानी भरा हुआ है। और समस्तीपुर में जल जमाव के विरोध में लोगों ने सड़कों पर भी खेती की, क्योंकि किसानों के खेतों में भी काफी जल जमाव की समस्या देखी जा रही है। वैसे बिहार के 18 जिलों में अभी भी भारी बारिश का अलर्ट है। आज शाम तक 18 जिलों में आज ऑरेंज अलर्ट रहेगा और बाकी के 20 जिलों में येलो अलर्ट भी है। यानी कुल मिलाकर 38 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी है बिहार में। और वो जिले कौन कौन से ये मानचित्र में आप देख सकते हैं। 38 में से ये 18 जिले तो ऐसे हैं जहां ऑरेंज अलर्ट है और बाकी इन 20 जिलों में पटना, नालंदा, जहानाबाद, गया, नवादा समेत यहाँ येलो अलर्ट की चेतावनी है। तो जरूर बिहार वासी जो इन जिलों में रहते हैं सावधान रहिएगा। और उत्तर प्रदेश में बाढ़ के कुछ ग्राउंड रिपोर्ट आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, यूपी काशी के 50,000 से ज्यादा परिवार बाढ़ में गिरे हुए हैं। गंगा का पानी लोगों के मोहल्लों और घरों तक में घुस गया। कई नाले उफान पर चल रहे हैं। लोग बोले कि किराए पर कमरा लेने को मजबूर है, हम खुद का घर छोड़ करके। ये देखिए कुछ ड्रोन फुटेज। गंगा का पानी 80 घाट से जुड़े मोहल्लों में घुस गया। इससे नगवा क्षेत्र के करीब 20,000 लोग प्रभावित हुए हैं। देख सकते हैं तस्वीरें आप, घर से बाहर निकलने की भी जगह नहीं है। लोग बाग जाए तो जाए कहाँ। ये उत्तर प्रदेश में मणिकर्णिका और काशी विश्वनाथ गंगा द्वार की भी ड्रोन से ली हुई तस्वीर आप देख सकते हैं। नदियां कितनी उफान पर चल रही हैं। और ये यूपी के नगवा क्षेत्र में नाले के जरिए भी गंगा का पानी लोगों के घरों तक पहुंच रहा है। और अरसी घाट पर भी दुकानदारों को दुकान हटाने के लिए जल पुलिस ने अनाउंसमेंट किया। ये वरुणा नदी का पानी भी 7 से ज्यादा मोहल्लों में घुस गया है। इस बीच एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमें रेस्क्यू ऑपरेशन भी कर रही है। प्रशासन भी जांच और हालातों का जायजा लेने के लिए दौरे कर रहा है। और अब पहाड़ी राज्य हिमाचल प्रदेश के हालात देखिए दोस्तों। पोंग डैम से छोड़ा जाएगा पानी। पंजाब और कांगड़ा में भी अलर्ट जारी हुआ इस पानी छोड़ने के प्लान के बाद। ऊना में 100 से ज्यादा घरों में पानी घुसा। हिमाचल मंडी में भी 1 सेकंड में मकान ढह गया। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश की भी। अगले 24 घंटे में भी हिमाचल के कई जिलों में बारिश का सिलसिला फिर से देखने को मिलेगा। और उत्तराखंड के भी चमोली में हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट साइट पर एक पहाड़ दरक गया। मैंने आपको बताया था अपडेट मॉर्निंग बुलेटिन वाले में। जम्मू कश्मीर में भी चट्टान गिरने से एक अफसर और बेटे की मौत हो गई। यूपी प्रयागराज में काफी घर डूबे हुए हैं। इस बीच कल 4 अगस्त को देश भर में मौसम कैसा रहने वाला है देख सकते हैं आप। बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में भारी से अति भारी बारिश की संभावना रहेगी। मध्य प्रदेश में भी 4 से 6 अगस्त के दौरान भारी बारिश की संभावना। पूर्वी राजस्थान में भी भारी बारिश हो सकती है। हालांकि पश्चिमी राजस्थान में भी हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। और देश की राजधानी दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के बाकी कुछ हिस्सों में भी हल्की से मध्यम बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी हुआ है। इधर दक्षिण भारत के राज्यों में बारिश की तीव्रता में थोड़ी कमी देखने को मिलेगी, लेकिन तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना रहेगी। बाकी ये मौसम विभाग का मानचित्र मैप भी आप देख सकते हैं। अभी भारी बारिश का रेड अलर्ट जो है वो असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम, इन राज्यों में रेड अलर्ट है। और ऑरेंज अलर्ट की बात करें तो बिहार, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल, यहाँ ऑरेंज अलर्ट है। अन्य भारतीय राज्यों में येलो अलर्ट की चेतावनी है, जहाँ मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। जबकि जहाँ रेड और ऑरेंज अलर्ट होता है तो वहाँ अत्यधिक भयंकर बारिश हो सकती है ना। अच्छा वैसे दोस्तों, आप कौन से राज्य में कौन से जिले में रहते हैं और आपके यहाँ अभी बारिश के हालात कैसे चल रहे हैं, कमेंट करके बताइए मुझे। और बाकी इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, DLS न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, रोजाना ऐसी इन्फॉर्मेटिव जानकारियां, महत्वपूर्ण समाचार देखते रहने के लिए। ओके, ख्याल रखिएगा अपने आप का, अपने परिवार का। मिलेंगे अगले नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।